एक बहरे ने दूसरे बहरे को कहीं से आते देखकर पूछा, भाई बाजार से आ रहे हो? दूसरा बहरा बोला, नहीं भाई, बाजार से आ रहा हूँ। पहला बहरा बोला, ओह, मैं समझा बाजार से आ रहे हो। दो दोस्त आपस में बातें कर रहे थे। पहला दोस्त बोला, यार, मैं मरने के बाद अपना दिमाग हॉस्पिटल में दान करना चाहता हूँ। दूसरा दोस्त बोला, हाँ सही है, तुम्हारा दिमाग उनके बहुत काम आएगा। पहला बोला, वो कैसे? दूसरा बोला, डॉक्टरों को भी पता चल जाएगा कि जो दिमाग कभी इस्तेमाल ही नहीं हुआ वो कैसा होता है। सोनू सुबह सुबह अपनी बीवी पर चिल्ला रहा था। पत्नी बोली, क्या हुआ जी? सोनू बोला, मैं तुझसे परेशान हो गया हूँ। पत्नी बोली, क्यों जी? सोनू बोला, आज से घर के सारे काम तू करेगी, खाना तू बनाएगी, जूते पॉलिश तू करेगी। पत्नी बोली, अच्छा ठीक है, पर कम से कम पलंग के नीचे से बाहर तो आओ। शादी में एक आदमी ने 7-8 गुलाब जामुन लिए और सबको थोड़ा थोड़ा खाकर प्लेट में रख रहा था। किसी ने पूछा कि भाई साहब, मीठा है या नहीं, ये चेक कर रहे हो क्या? तो वह बोला, नहीं नहीं, अब ये प्लेट में लुढ़क कर रायता, अचार, चटनी में नहीं घुसेंगे। वो आदमी आगे चलकर दिल्ली का मुख्यमंत्री बना। सार्वजनिक शौचालय में बैठे अकबर को साथ वाले टॉयलेट में से आवाज आई, क्या हाल है अकबर? अकबर घबराया पर फिर बोला, ठीक हूँ। आवाज आई, क्या कर रहे हो? वो बोला, तुम्हारी तरह बैठा हूँ। आवाज आई, मैं आ जाऊँ अभी तुम्हारे पास? अकबर बहुत घबराया सा बोला, नहीं नहीं। आवाज आई, यार, मैं तुमको बाद में कॉल करता हूँ। पता नहीं कौन है जो दूसरे टॉयलेट से मेरी हर बात का जवाब दे रहा है।